सो आज हम खेल रहे हैं एरोप्लेन वेकेशन स्टोरी। सो ये स्टोरी ये एरोप्लेन के बारे में। हाँ, सो हम गेम आ चुके हैं। चलो देखते अभी गेम में क्या होगा। अच्छी थी, बचनी चाहिए। ओके, गेम में आ चुके हैं। थोड़ा इंटरनेट प्रॉब्लम। हेलो लेडीज एंड जेंटलमैन, ये क्या 12B लगता है सीट नंबर है का 12B का है। अच्छा ये रहा, नहीं 6B 8B 9B 10B ये रहा। अरे यार विंडो सीट चाहिए। ओके आ चुके। हम अपनी सीट पर आ चुके अभी, कोई प्रॉब्लम नहीं। मेरा पार्टनर नहीं होगा तो मजा ही आ जाएगा, बड़ो मजा। क्या बोल रही है? कौन सी भाषा है ये कौन सी भाषा है? 5 4 3 2 1 playing you. The first person to play this. ये प्लेन उड़ चला, उड़े पड़ा। भाई बच जा, हेल्थ जा सकती है तेरी। हमारी हेल्थ अभी 100% चाहिए। हेलो पैसेंजर, ये आ रहा है क्या? ये आ रहा है। अभी प्लेन एक्सप्लोर करेंगे, अब मजा आएगा। प्लेन एक्सप्लोर करेंगे, अब मजा आएगा। मिस्टर देखना चाहता हूँ। किसी की सीट पर मैं अभी थोड़ी यहाँ पर देखता हूँ। लाइट्स को क्या हुआ? लाइट्स क्यों फ्लिकर कर रही है? मेरी बजाना। ओके अच्छा, पावर आउटेज हो गया है। प्लीज डू रिमेन काम। ओके फिक्स द सिचुएशन। ओके फटाफट से करो, फटाफट। की नाम right engine. मैंने कुछ नहीं कहा। क्या हुआ? हुआ मत क्या? क्यों हो गया? Monster आ गया भाई। मेरे सच में मत गई। अरे भाई मैं तेरे साथ खड़ा होने को बोल रहा हूँ। मैंने इतनी फटरी क्यों इस मॉन्स्टर से? बोल सकते हो गाइस। हेलो भाई मॉन्स्टर भाई, अपनी सीट पे भाग रहा हूँ मैं तो। वह अपनी सीट पे भाग रहा हूँ। एक वाटर है। वी हैव सॉल्व दिस इशू। I'm very sorry about that.
We are now going to be serving some pizza. Yum! ये पिज्जा मैं क्या नहीं मेरे ऊपर ऐसा दिखो ओ नॉट मिसिंग वाह वो तेरी काश मैं चाहता हूँ कि ये प्लेन क्रैश हो जाए और ये पायलट और ये हेड एयर होस्टेस मर जाए ऐसा हो गया ना मैं अपने मुंह को अभी पॉल्यूटिंग नहीं करूँगा हेलो एवरीवन दिस इज योर पायलट स्पीकिंग तुम मरेगा मेरे पर ओके हाँ क्या हो रहा है इतना हल्ला क्यों है आज अच्छा हम स्टॉप से जा रहे हैं ना अपनी सीट पे ही बैठना क्या हुआ इस इंजन में आग लग गई क्या करे अपनी सीट पर रखता अपनी सीट पर We are going to land in the seat. मेरा मुंह पलट है आज मैं बोल रहा हूँ मेरा मुंह सच में पलटती है मतलब लाइफ जैकेट पहन लिया सब चलो इसमें चलते ये लाइफ जैकेट द प्लेन क्रैशेस ब्रो मेरी हेल्थ चली गई एकदम से हुआ 66 नो ये हम लगे यार ऐसे कुछ 40 से कुछ तो आ रहा हूँ ना हेल्थ लगी यार ये सब दुबला क्यों हो रहा है इतना लगता हम पानी में आ चुके हैं ये क्या मेरे को इससे डैमेज मिल रहा है फक ब्रो यार वाटर से किसको डैमेज मिलता है खुद ही मॉन्स्टर करते हैं देखी भाई इन्होंने अपनी से लाइफ से looks like मेरा मुंह बंद होती है मैं बोल रहा आज से लिटरली कोई सर्वाइव नहीं कर पाया सच्ची फ्लूट क्या भाई क्या हुआ मुझे का नॉइज हाँ नॉइज मेरा बैकग्राउंड म्यूजिक है भाई क्या हुआ भाई हुआ क्या तो भाग रहे काश अरे कोई शाख लिए तेरा मुंह कोई शाख नहीं है सच में शाख है भाई मतलब भागो अरे ये शाख क्या इस पे भी आ सकती है ये उड़ने वाली शाख है गाइस उड़ने वाली आ गया ऑलमोस्ट साइलेंट पर अभी मैं भी चलता हूँ इसका मेरे को भूख लगी है मैं कुछ ढूंढ दे रहा हूँ मेरे को बहुत भूख लगी है मेरे को इतना मारेगा ना लोग some apples वही गेम है इसमें बैठ के खा लेंगे चलो
एप्पल दो, एप्पल चाहिए, एप्पल चाहिए, निकाल। इतना छोटा पेड़ है, मैं लिटरली ऐसे ऐसे ऊपर कूद कर निकाल सकता हूँ। भाई पिज्जा दे दे मेरे को, पिज्जा दे दे, अच्छा होगा तेरे साथ। जेम्स बॉन्ड सर, मैं तेरा तो पूरा फट गया। राइट, we need to find food। मिल गया मिल गया मिल गया मिल गया मिल गया, हमको फूड मिल गया, मिल गया फूड, मिल गया फूड। चलो चलो फटाफट बताओ अब क्या करूं। देखो फूड मिल गया। मैंने फाउंड किड एप्पल्स। एप्पल का एप्पल मिल गया। अब मजा आ गया। इससे हेल्थ भी नहीं बढ़ी। क्या टट्टी एप्पल था यार। जाने दो ना भाई, ये कौन सी भाषा में बात करें। सब लोग मेरे को ही फॉलो क्यों कर रहे हैं। क्या हुआ? तो फट जाएगी ब्रो ये ये जेम्स मॉन्स्टर, इसको फेंक दो, फेंक कर मार दो से डिस्कस करो। बट ये कौन सी भाषा है? अयांग कैरन दान यूनिक दी दुनिया इनी यांग कैरन, क्या है ये? इससे डिस्कस करने के लिए रेडी। फ्री फायर में था ना, वो टेबल पे बैठता है एकदम बढ़िया कॉफी पीते पीते, वो में जाना फिर बढ़िया से डिस्कस। मैं इनके जरिए पूछ रहा हूँ, मेरे को इस केस के पास ही जाना ऐसे ही बता दी। पता चला यहाँ से और सेब निकाल सकते, तो सारी ही सेब। ये क्या है? थंडरस्टॉर्म। थंडरस्टॉर्म में डैमेज कैसे पड़ रहा है भाई? अब तो पहले आ गई। अब शायद रख ले वही चीज़ बस सब रहे। मैं ग्लिच करके देख रहा हूँ, कुछ तो है नीचे कुछ तो है, कुछ तो पार्कोर जैसा कुछ तो है। ओके, ये कहाँ जा रहा है? मैंने वो पार्कोर ऊपर से देख लिया। वाह! और द केव कोला। ये क्या बोले? कोई भी यार मेरे को पढ़ना ही नहीं। मैं पार्कोर गॉड हूँ तो मेरे लिए बहुत इजी है, बहुत इजी पीजी। पर खाली लाइट पता नहीं किसने लगाई गेम में, वो भी टॉर्च वॉच नहीं भाई, सीधा मॉडर्न लाइट। ये मॉडर्न लाइट प्रोड्यूस करते क्या वो केव लोग? केव मतलब केव। मेरे को लग रहा है डर। मैं यहाँ पर अभी बैठ रहूँगा, मेरे को बैठना है। हाँ, मेरे को लगता है वो कोलैप्स होगा। ये मेरे को लगता है ये यहाँ पर पत्थर गिरेंगे, ये पत्थर ये वाला निकल के मेरे मुंह पे गिरेगा, मैं नीचे इस खाई में गिर जाऊंगा। हाँ नहीं, यहाँ पर चुपचाप से बैठा रहूंगा, को देखना तो नहीं है। भाई आपको क्या कुछ दिख रहा है? जो आप पूरा मुंह घुसाड़ के बैठे हो, मैडम कोलैप्स हो गया। शीश, कोलैप्स हो गया। और ये भी टूट गया। वाओ, वेरी डेंजरस। अब क्या करें? तो करेगा इसके बाद करना क्या है?
करूँ तो करूँ क्या, करूँ तो करूँ क्या? तो घूम नहीं सकते, मेरे को डर लग रहा है। सब कहाँ गए? बता रहा हूँ, सब लोग कहाँ गए? एक बंदा मिला, हो गए। क्या हुआ? क्यों? देखो कैसे फील हो रहा है? ये मेज है, कोई तो मेज है। बहुत लगती है यार, तो सबको फोन ही करेगा ना। निकल गए। मेरी फट गई। मेरे को बहुत डर लगता है। तो शेर है भाई का, तू शेर जैसी आवाज निकालता है भाई। मैं भी इस जैसे निकालूंगा। हमसे कुछ सीख ले क्लाइंब करना। देखो फ्री में ट्रेनिंग देंगे भाई, आजा। मेरा फिर मैं तो इसके वो सुसु करूंगा। वो मेरे पीपी खींच लेता। अब तक उसका नहीं आया। नहीं करता है, पता चला खांसी आ जाए। तो मैं जस्ट कोलैप्स्ड। पता नहीं किसने ये मेज बनाई थी। मेरे को ऐसा भी लग रहा है कोई तो मेरे को कर रहा है ना वो ट्रैप, तो प्लीज मेरे को ना करे। मेरी फटी हुई है, वो मेरी और फट जाएगी लिटरली। पानी अच्छा है, डैमेज अब तक नहीं हुआ। ला भाई नहाना पूरा। मैडम सबको भाई अपने भाई का पढ़ने पे। ओके क्या हुआ? हे गाइस, कुछ तो प्रॉब्लम हुआ है, कुछ तो हुआ है। ठीक है, हाँ गाइस वो यहाँ पर है। मेरे को दिख गई वो। तो है कहाँ वो? है कहाँ वो अभी? मुझे डर लग रहा वो है कहाँ? तो है कहाँ वो? मर गया। अफाउंड कहाँ है भाई? मेरे को उससे मेरी फटती है लिटरली। अब क्या करें भाई? वो वहां पे दूसरा आईलेट है। ये रहा क्या था पता? अच्छा इस डब्बे में कुछ था। भाई जाना है तू? चल जा, बाय, हैव अ ग्रेट टाइम। अब क्या करें? इस पंखुड़ी पे वापस खड़े हो जाए। अरे बाय। वेट अ मिनट, क्या हुआ भाई? एप्पल से कौन लो? हाँ तो क्या? मैंने वो एप्पल खा लिया है। एप्पल को
खा लिया। भाई आजा। देखो मैं बोलता हूँ ना तो मेरे को बेस में जाना है। अगर यहाँ पे कुछ है ही नहीं। ये हॉरर म्यूजिक मेरे को बहुत कम पसंद। ओके गाइस, मैं आवाज कम कर रहा हूँ थोड़ी, मेरी फट रही है अभी इसलिए। वुड लेके आते ना वुड। मैं स्प्लिट अप नहीं हो रहा। मैं नहीं होगा, मैं बिल्कुल ही नहीं होगा। मैं इस ब्लू भाई के साथ जाऊंगा। ओके एक मिल गया। मैं जा रहा हूँ मेरे भाई, अब मेरी फट रही है तो मैं जा रहा हूँ। मिल गई, मेरी फटी हुई इसलिए। लाइट अप कर फटाफट से। चल भाई लाइट अप कर। ओ हाँ कब हो भाई? वेट ये फट रही है, वो कहाँ गया? मेरे को पता नहीं है। तो मर गया। अब मैं लेके भी मरूंगा। वो लोग गए तो गए कहाँ? क्या वो उस माउंटेन पर है? Did they die? No. है तो है कहाँ? Finally. पूरा आइलैंड खराब कर दिया। क्या हुआ? मैं खुद से पूछ रहा हूँ क्या हुआ भाई? हेलीकॉप्टर वेल कहाँ है हेलीकॉप्टर पर? ओह हेलीकॉप्टर। सो गाइस आज की वीडियो के लिए इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय बाय। एस्केप हो गया था बस। चलो मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।